الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد آج کا عنوان مثالی بہو یہ کافی ڈیفیکلٹ سا عنوان ہے اور اس پہ بات کرنا کافی مشکل کام ہے تاہم اس ٹاپک کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے یہ بات ذہن میں رکھیے کہ بہو اور ساس کا تعلق دو عورتوں کا تعلق ہے شریعت نے جو عورت کو کہا کہ اس میں نیم عقل ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عورت پاگل ہوتی ہے بہت برین ہوتا ہے سمجھدار ہوتی ہے پڑھ لکھ جاتی ہے دنیا کی بڑی سے بڑی ڈگریز حاصل کر لیتی ہے اللہ نے اس کو ٹریلین آف برین سیلز دیے ہوتے ہیں بس ایک بات ہے کہ اس کے جذبات اس کی سوچ پہ غالب آ جاتے ہیں ایموشنلی جلدی بلیک میل ہو جاتی ہے جس وجہ سے اس کو شریعت نے کہا کہ اس کی عقل ناقص ہوتی ہے یہ ناقصات العقل ہوتی ہیں اب یہ تعلق ایسا ہے کہ جو عورتوں کے درمیان ہے ادھر بھی ناقصات العقل ہے ادھر بھی ناقصات العقل ہے تو صاف ظاہر ہے کہ آپس میں مسئلے مسائل زیادہ ہوں گے اسٹڈیز سے یہ بات سامنے آئی ہے عورت اپنی زندگی میں سب سے زیادہ محبت عورت سے کرتی ہے نہ اتنی محبت اسے خاوند سے ہوتی ہے نہ بچوں سے ہوتی ہے نہ بھائی سے ہوتی ہے عورت اگر سب سے گہری محبت کرے گی تو وہ عورت ہی سے کرے گی چاہے اپنی بہن سے کرے چاہے اپنی والدہ سے کرے چاہے اپنی کسی کلاس فیلو سے کرے اپنی شاگردہ سے کرے یا اپنی ٹیچر سے کرے عورت کی سب سے زیادہ گہری محبت عورت ہی کے ساتھ ہوتی ہے اور یہ بات بھی حقیقت ہے کہ عورت کی سب سے زیادہ نفرت عورت ہی سے ہوتی ہے ایک عورت کو خاوند طلاق دے دے گا وہ خاوند کی بات کرے گی مگر دل سے اس سے نفرت نہیں کرے گی گو کہ اس نے صدمہ دیا اس نے زندگی کو خراب کر دیا مگر بات کرتے ہوئے پھر بھی دل میں کچھ نہ کچھ اس کا تعلق محسوس کرے گی لیکن اگر کسی سے نفرت کرے گی تو وہ عورت ہی ہوگی ہم نے اپنے گھر میں دیکھا ہے حنانہ چھوٹی سی بچی ہے وہ اپنی دادو سے ایسی محبت کرتی ہے کہ جو ہمارے سمجھ سے باہر ہے اللہ اکبر کبیرہ کئی مرتبہ میں سوچتا ہوں کہ کیا کوئی بچہ کسی بڑے کے ساتھ اتنی بھی محبت کر سکتا ہے سوال پیدا ہوتا ہے کہ بہو میں اور ساس میں آخر کیوں کنفلکٹ ہوتا ہے تو اس کی کچھ ریزن ہیں پہلی ریزن تو یہ ہوتی ہے کہ ان کے رول چینج ہو رہے ہوتے ہیں شادی سے پہلے لڑکا پورا کا پورا اپنی ماں کے ساتھ اٹیچڈ ہوتا ہے اسی کے ماتحت ہوتا ہے اسی کے مشورے قبول کرتا ہے اور ماں کا حکم چلتا ہے اب جب شادی ہو گئی تو بیوی کا ایک فیکٹر اور درمیان میں آ گیا کہ اب خاوند کو بیوی سے بھی پیار کرنا ہے بیوی کے بھی مشورہ قبول کرنا ہے بیوی سے بھی محبت پیار سے رہنا ہے تو ساس فیل کرتی ہے کہ میرا بیٹا مجھ سے دور ہو رہا ہے اور بہو یہ محسوس کرتی ہے کہ جب میری شادی ہو گئی تو میرا خاوند تو اب میرا ہے نا اب ماں کو اس کو اپنے ساتھ اٹیچ رکھنے کی کیا ضرورت ہے چنانچہ بہو کے جذبات اور ہوتے ہیں اور ساس کے جذبات اور ہوتے ہیں جس وجہ سے آپس میں ان کے ایک ٹینشن شروع ہو جاتی ہے
फिर कंपीटिंग फॉर प्राइमरी पोजीशन इन फैमिली, अगर इकट्ठा रह रहे हैं तो घर में बात किसकी चलेगी, मशवरा किसका चलेगा, फाइनल हुक्म किसका चलेगा, इसके ऊपर भी खींचतानी होती है। बहू चाहती है कि मेरी बात को वजन दिया जाए और सास कहती है कि घर तो मेरे बेटे का है तो यहां पर मेरी बात चलेगी, तो ये कन्फ्लिक्ट की रीजन बनती है। फिर बाज़ औक़ात देखा गया है कि कई मदर इन लॉज जो होती हैं ना, वो हर छोटी छोटी बात में इंटरफियर करती हैं, उनको हर बात में दूसरे को एडवाइस करने की मर्ज होती है, ये एक बीमारी है बुनियादी तौर पे। चुनाचे बहू को हर छोटी छोटी बात में वो एडवाइस करेंगी और वो ये नहीं समझेंगी कि अपनी तरफ से तो मैं उसको मशवरा दे रही हूं मगर उसको मेरा मशवरा बोझ लग रहा है, वो इससे तंग हो रही है। और ये चीज बहू और सास के दरमियान फिर जो इक्वेशन है उसको खराब कर देती है। कई मरतब ऐसा भी होता है कि दोनों तरफ से हाई एक्सपेक्टेशंस होती हैं, बहू को सास से हाई एक्सपेक्टेशंस होती हैं, सास को बहू से हाई एक्सपेक्टेशंस होती हैं। और कई मरतबा इस पर भी आपस में खींचतानी होती है, बीवी चाहती है कि खाविंद सारा का सारा मुझसे ही मोहब्बत करे और मां चाहती है कि नहीं, जैसे शादी से पहले सारा का सारा बेटा मेरा ही था ये उसी तरह रहे, और ये चीज आपस में एक दूसरे के साथ बदमजगी का सबब बन जाती है। कई जगहों पे हमने देखा कि इन लॉज की इंटरफियरेंस बहुत ज्यादा होती है, ये चीज अच्छी नहीं है। शरीयत ने कुछ लिमिट्स को सेट किया है, अगर हम उसके मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे तो जिंदगी अच्छी गुजरेगी। इन लॉज को इस बात की रिस्पेक्ट करनी चाहिए कि जिस लड़की को निकाह के बाद वो आदमी लेके आया है वो भी किसी की बेटी है, तो वो इज्जत वाले घर से चल के आई है इनके बेटे का घर आबाद करने के लिए, ये अगर उस बच्ची को रिस्पेक्ट देंगे तो वो इनकी रिस्पेक्ट करेगी। और कई जगहों पे तो हमने देखा कि जहां दीन ज्यादा नहीं होता वहां तो फैमिली के अंदर ग्रुपिंग हो जाती है और फुल फैमिली वार शुरू हो जाती है, शादी क्या हुई एक वार शुरू हो गई, जो बेवकूफी की अलामत होती है। हत्ता के जो ग्रैंड सन्स होते हैं और ग्रैंड चिल्ड्रन होते हैं उनको भी इसका हिस्सा बना दिया जाता है। मां बच्चों को समझाती है तुमने दादी को नहीं मिलना, तुमने फला नहीं करना। इस पर बहुत रिसर्च की गई कि डॉटर इन लॉ की कितनी किस्में हैं, तो फाइनल स्टडी जो सामने आई उसमें लिखा गया कि 5 types ऑफ डॉटर इन लॉ, कि डॉटर इन लॉ 5 तरह की होती है। पहली हु रन्स एट यस आंटी मोड, इसको कहते हैं मदर इन लॉ प्लीजर, कि ये एक ऐसी बहू होती है कि जो अपनी सास को बस खुश रखना उसकी जिंदगी का मकसद हो जाता है, लिहाजा वो हर काम आंटी के कहने पे करती है, यस आंटी मोड में वो जिंदगी गुजारती है। दूसरी डॉटर इन लॉ वो होती है कि जिसको उसका हस्बैंड कह देता है कि तुमने मेरी अम्मी को खुश रखना है और वो अपनी सास को खुश रखने पे मजबूर होती है। इसके अगर दिल को देखें तो उसमें वोल्केनो की तरह आग भरी होती है सास के खिलाफ, मगर ऊपर ऊपर से खाविंद के कहने पर ये अपनी सास को खुश रखती है ताकि घर का माहौल अच्छा रहे, मगर दिल में इसके बहुत ज्यादा नफरत होती है, दुश्मनी होती है। एक लतीफा मशहूर है, एक जगह पर 4 लड़कियां थीं, 3 अनमैरिड थीं और 1 मैरिड थी, और वो किसी इंस्टीट्यूट में लैंग्वेज सीखने के लिए आती थीं। तो एक दिन उनकी टीचर ने उनसे एक सवाल पूछ लिया कि मैरिज के टॉपिक पे बात हो रही थी, उसने कहा अच्छा बताओ व्हाट यू विल डू इफ यू मिस योर मदर इन लॉ। तो जब उसने क्वेश्चन पूछा व्हाट यू विल डू इफ यू मिस योर मदर इन लॉ, तो पहली अनमैरिड लड़की ने जवाब दिया कि मैं उसको एक मोहब्बत भरा खत लिखूंगी,
मदर इन लॉ को बताऊंगी कि मैं उसे कितना मिस कर रही हूं। दूसरी ने जवाब दिया कि मैं उसको एक बहुत खूबसूरत सा कार्ड भेजूंगी और उस कार्ड पे खूबसूरत लिखा होगा कि मदर इन लॉ आई मिस यू। तीसरी ने कहा कि मैं उसको फूलों का गुलदस्ता भेजूंगी और उसको लिखूंगी कि आई मिस यू। चौथी लड़की जो थी वो चूंकि मैरिड थी तो टीचर ने उससे पूछा कि व्हाट यू विल डू इफ यू मिस योर मदर इन लॉ। उसने कहा कि आई विल रीलोड माई गन एंड टर्न एंड ट्राई अगेन। तीसरी किस्म जो है डॉटर इन लॉ की वो होती है कॉन्फिडेंट डॉटर इन लॉ। ये बच्चियां स्ट्रांग विल्ड पर्सनैलिटी होती हैं और ये अपनी जिंदगी को अच्छी तरह मैनेज कर लेती हैं। वो मदर इन लॉ को भी अच्छी तरह ट्रीट करती हैं, उसको एक क्लोज रिलेटिव की तरह रखती हैं, मगर एट द सेम टाइम अपनी जिंदगी की जो हकीकतें हैं उनको भी नहीं भूलती। आमतौर पर ऐसी जो बहुएं होती हैं उनकी जिंदगी कामयाब गुजरती है। चौथी टाइप ऑफ मदर इन लॉ जो है वो होती हैं ट्रांसफार्मर। लफ्ज तो अजीब सा है मगर इनको नाम यही दिया गया है। ट्रांसफार्मर का क्या मतलब कि ये वो डॉटर इन लॉ होती है कि जो सास की कड़वी कसीली बर्दाश्त करती है और खामोश रहती है और अपना वक्त गुजारती है और इंतजार करती है कि इसके बच्चे बड़े हो जाएं और इसकी घर में पोजीशन मजबूत हो जाए और खामिद इसके साथ अच्छी तरह अटैच हो जाए। जब ये मैच्योर उम्र में आ जाती है और बच्चे भी इसके साथ होते हैं और हस्बैंड इससे दूर भी नहीं रह सकता तो उस वक्त ये फिर अपनी मदर इन लॉ से गिन गिन के बदले लेती हैं कि शादी के शुरू में इसने यूं किया था, यूं किया था, यूं किया था। तो ऐसी डॉटर इन लॉ को ट्रांसफार्मर कहा जाता है। फिर पांचवी किस्म है इनडिफरेंट डॉटर इन लॉ। ये वो होती है कि जिसको अपनी तालीम अपने हुस्न से पेनाज होता है और वो समझती है कि मेरा खामिद मेरी मुट्ठी में है। सो शी इज इन्वॉल्व इन हर सेल्फ एंड डज नॉट लाइक इंटरेक्टिंग विद हस्बैंड फैमिली। तो वो खामिद को अपने साथ मसरूफ रखती है और हस्बैंड की फैमिली के साथ इंटरेक्ट करना पसंद ही नहीं करती। और छठी किस्म जो है उसको कहते हैं बुल्ली डॉटर इन लॉ कि ये घर में तो रहती है मगर ये अपनी मदर इन लॉ के बारे में जानती है कि वो इतनी लिखी पढ़ी नहीं या इतनी जहीन नहीं तो ये उसको छोटी छोटी बातों पे तंज करती रहती है, बातें करती रहती है, सुनाती रहती है और ये चाहती है कि मदर इन लॉ का अपने बेटे के साथ ज्यादा कंटेक्ट भी ना हो और ग्रैंड चिल्ड्रन के साथ तो बिल्कुल कंटेक्ट ना हो। शी रिफ्यूजेस टू हैव कंटेक्ट विद हर मदर इन लॉ। और बाद औकात हस्बैंड के सामने भी उसकी मां के बारे में ये कमेंट्स पास कर देती है। इसको कहते हैं बुली डॉटर इन लॉ। अब क्वेश्चन ये है कि हाउ टू इम्प्रूव द रिलेशनशिप, सास और बहू का रिलेशनशिप बेहतर कैसे किया जा सकता है। तो चंद बड़े अहम पॉइंट जो वाकई जिंदगी में काम आते हैं उनको जरा नोट कर लीजिए कि हैव ए क्लीन स्लेट एटीट्यूड, फॉरगिव एंड फॉरगेट। हमेशा साफ दिल रखना चाहिए, दिल में कीना रखना, बुग्ज रखना, जिद और एनाद दुश्मनी रखना ये चीज इंसान को अल्लाह की नजर में भी गिरा देता है। अच्छा इंसान वो होता है जो अपने दिल को साफ रखे। चुनाचे सास और बहू के रिलेशनशिप को बेहतर करने के लिए सबसे पहला नुक्ता कि हैव ए क्लीन स्लेट एटीट्यूड, फॉरगिव एंड फॉरगेट। अगर कुछ हो भी गया है ऊंच नीच तो उसको भूल जाएं और उसको माफ कर दें। फिर एक चीज जो बहुत ज्यादा रिलेशनशिप को नुकसान देती है वो है चीजों को एज्यूम कर लेना और औरतें ये गलती जरूर करती हैं। बेटा अपनी अम्मी को मिलने के लिए गया तो बीवी बहुत सारी चीजों को एज्यूम कर लेगी। इसी तरह मियां बीवी आपस में मिलकर जिंदगी गुजार रहे हैं तो मदर इन लॉ कुछ चीजों को एज्यूम कर लेगी। भाई अगर किसी चीज में कोई डाउट हो
तो उसको खुद क्लियर कर लेना चाहिए, क्लैरिफाई कर लेना चाहिए। इंसान को सबसे पहले गलतफहमी होती है, फिर गलतफहमी बदगुमानी बनती है, और बदगुमानी दुश्मनी का रूप इख्तियार कर लेती है। तीसरा पॉइंट कि सास और बहू को अपना रिलेशनशिप अच्छा करने के लिए हमेशा ये सोचना चाहिए कि दूसरे के अंदर अगर कोई बुराइयां हैं तो अच्छाइयां भी हैं। दुनिया का कोई इंसान ऐसा नहीं कि जिसमें सिर्फ बुराइयां हो और अच्छाई कोई भी ना हो। हर बहू के अंदर कुछ अच्छाइयां होंगी और हर मदर इन लॉ के अंदर अपनी अच्छाइयां होंगी। तो अगर हम पॉजिटिव थिंकिंग रखें और अच्छाइयों को सामने रखें तो फिर उनके साथ रिलेशनशिप को बेहतर करना आसान हो जाता है। चुनाचे हदीस पाक से भी साबित है कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम्हें अपनी बीवी की कोई बात नापसंद हो तो उस पर दूसरी दफा नजर डाल के देखो, उसमें बहुत सारी ऐसी बातें होंगी जो तुम्हें पसंद भी हैं। तो भाई अगर कुछ नापसंद बातें हैं तो कुछ पसंदीदा बातें भी होंगी, उन पसंदीदा बातों को सामने रखो और आपस में उल्फत मोहब्बत की जिंदगी गुजारो। हम इंसान हैं, हम फरिश्ते नहीं हैं। कमजोरियां और खामियां हर इंसान के अंदर पॉसिबल हैं, लिहाजा अच्छाइयों को सामने रखते हुए एक दूसरे के साथ अच्छी जिंदगी गुजारनी चाहिए ताकि हम अपने रब को राजी कर लें। फिर चौथा पॉइंट है कि डोंट से अनप्लेजेंट वर्ड्स विद योर टंग, कि अगर दिल में कुछ बात है भी सही तो जबान से जब इंसान कोई लफ्ज बोल देता है ना, फिर वो बात उसके दिल की नहीं रहती, फिर वो एक खुली जंग बन जाती है। तो अपनी जुबान से कोई ऐसा लफ्ज नहीं कहना चाहिए जो मदर इन लॉ को अनप्लेजेंट लगता है। राइट वर्ड्स एट राइट टाइम आर लाइक डायमंड्स, सही मौके पे सही लफ्ज का इस्तेमाल करना वो तो हीरे और मोती की मानिंद होता है और उसकी बड़ी कीमत होती है। फिर एक अच्छा उसूल रिलेशनशिप को मजबूत करने का कि एक दूसरे के साथ गिफ्ट ऑफ लव जो है वो एक्सचेंज करने चाहिए। मदर इन लॉ अपनी बहू को गिफ्ट दे और बहू जो है वो अपनी मदर इन लॉ को गिफ्ट दे, इससे भी मोहब्बत बढ़ती है। फिर एक और पॉइंट कि डॉटर इन लॉ को चाहिए कि अगर वो दूर कहीं रहती है तो अपनी मदर इन लॉ को फ्रीक्वेंटली फोन करती रहे, टेलीफोन पे राबता रहता है और ये आधी मुलाकात होती है। अब ये सवाल पैदा होता है कि कितना फोन करे, तो एटलीस्ट वंस ए वीक, ये तो लिमिट है, इतना तो लाजमन फोन करना चाहिए। और अगर कोई डेली फोन करके बात करे तो भी अच्छा है, मगर फोन का राबता रखना ये जरूरी होता है। फिर एक और पॉइंट कि गिव कॉम्प्लीमेंट्स बाय लुक्स, कि अगर मदर इन लॉ से इंटरेक्ट करना पड़ रहा है तो उनको देखें और मुस्कुराएं। खिले चेहरे के साथ अगर आप बात करेंगी तो मदर इन लॉ के दिल में भी ऑटोमेटिकली मोहब्बत आएगी। फिर डॉटर इन लॉ को चाहिए कि वो अपनी मदर इन लॉ के साथ एम्पेथाइज करे, कि देखें बीवी को अपना शौहर शेयर नहीं करना पड़ रहा लेकिन मां को अपना बेटा शेयर करना पड़ रहा है, लिहाजा एम्पेथी मदर इन लॉ के साथ होनी चाहिए। हमारी शरीयत इतनी खूबसूरत है कि इसने 100 उसूलों का एक उसूल बता दिया, और वह उसूल क्या है कि शरीयत ने यह तालीम दी कि निकाह होने से पहले लड़की की एक मां और उसका एक बाप, जब उसकी शादी हो गई अब उसकी दो माएं हैं और उसके दो बाप हैं। तो शरीयत ने सास और ससुर को भी मां और बाप का दर्जा दिया है। तो अगर कोई डॉटर इन लॉ अपनी सास को मां की नजर से देखना शुरू कर देगी तो सारे झगड़े ही खत्म हो जाएंगे। इसी तरह कोई सास अपनी बहू को अपनी बेटी की नजर से देखना शुरू कर देगी तो झगड़े ही खत्म हो जाएंगे। हमने देखा है कि बहू के लिए उसके उसूल और होते हैं और अपनी बेटी के लिए उसके उसूल और होते हैं, और यहीं से फिर जिंदगियों के अंदर तलखी आनी शुरू हो जाती है।
फिर पांचवा उसूल है कि अगर सास कोई बात समझाए तो खुले दिल से उसको कबूल कर लेना चाहिए, उस पर गुस्सा नहीं करना चाहिए। अगर सास कुछ समझाती है तो अच्छाई की नीयत से समझाती है, और इसका फायदा डॉटर इन लॉ को ही होता है कि उसकी आदत अच्छी हो जाती हैं, उसकी कोताहियां खत्म हो जाती हैं, वो एक अच्छा इंसान बन जाती है। जो इंसान रोक टोक से घबराए और परेशान हो, फिर उस इंसान की इस्लाह भी नहीं हो सकती। कहते हैं कि एक स्टोर के ऊपर एक मार्बल का बना हुआ स्टैच्यू पड़ा था। जो बंदा भी आता वो उस मार्बल के स्टैच्यू के पास खड़ा होता, उसे देखता, फिर उसे हाथ लगाता और चला जाता। अब उस स्टैच्यू के करीब कुछ टाइलों का बॉक्स भी पड़ा हुआ था। वो टाइलें हमेशा परेशान होती कि लोग आके इस मार्बल के स्टैच्यू को देखते हैं और मेरी तरफ कोई भी नहीं देखता। तो एक दिन टाइल ने उस मार्बल स्टैच्यू को कहा, आखिर तुम्हारे अंदर कौन सी ऐसी बात है कि हर आने वाला तुम पे फिदा होता है, टाइम देता है, तुम्हें देख के स्माइल करता है, वक्त गुजारता है और मेरी तरफ कोई आंख उठा के नहीं देखता और चला जाता है। तो मार्बल ने उसको जवाब दिया कि असल वजह यह थी कि जब मुझे कांट छांट करने वाले ने इस्तेमाल किया स्टैच्यू को बनाने में, तो मैंने उसको रिजिस्ट नहीं किया, मैंने अपने आप को पेश कर दिया कि जिस तरह वो चाहे मुझे काटे, मुझे छीले, मुझे फिट करे, मैंने चूंकि अपने आप को पेश कर दिया इसलिए उसने मुझे मोल्ड करके एक स्टैच्यू की शक्ल में ढाल दिया। और तुम चूंकि हार्ड हो, सख्त हो और तुम कटने से भी घबराती हो और ऐसे आमाल नहीं हो सकते, लिहाजा तुम्हारा स्टैच्यू नहीं बन सकता, तुम इसी तरह ही जिंदगी गुजारोगी। तो बात ठीक है कि अगर कोई डॉक्टर इन लॉ अपने आप को मार्बल की तरह पेश कर देगी तो फिर उसकी पर्सनैलिटी में और ज्यादा हुस्न आ जाएगा, और अगर मार्बल की टाइल की तरह सख्त बनकर रहेगी तो फिर कुछ अरसा तो ये ठीक रहेगी, फिर टूटेगी तो यकदम टूट ही जाएगी। फिर एक पॉइंट के रिस्पेक्ट यूर मदर इन लॉज विजडम एंड अप्रिशिएट इट। डॉटर इन लॉ को चाहिए कि उसकी मदर इन लॉ ने जो जिंदगी में तजर्बा हासिल किया है उसकी भी कदर करे, और जो उसके पास विजडम है उसकी भी कदर करे। एक अहम पॉइंट कि इफ योर हस्बैंड मेक्स एन अचीवमेंट गिव क्रेडिट टू योर मदर इन लॉ फॉर गुड अपब्रिंगिंग ऑफ हर सन। जब खामिंद कोई अचीवमेंट करता है, आमतौर पर देखा है कि जो डॉटर इन लॉ होती है वो क्रेडिट खुद लेती है, मेरे खामिंद ने ये किया, और इस बात को भूल जाती है कि मेरी मदर इन लॉ ने मेरे खामिंद को ग्रो अप करने में अच्छा काम किया और मेरा खामिंद एक अच्छा इंसान बना, और अब इसने जो अचीव किया है तो इसमें मेरी मदर इन लॉ का भी हिस्सा है। फिर डॉटर इन लॉ को चाहिए कि ट्राई टू एक्ट ऑन हर एडवाइस, कि अपनी मदर इन लॉ की एडवाइस के ऊपर जितना अमल हो सकता है पॉसिबल उतना करने की कोशिश करे। बी काइंड एंड वार्म टू हर, सास के साथ जो रिलेशनशिप है उसमें उनके ऊपर मेहरबान रहें और इस रिलेशनशिप के अंदर वार्मनेस रखें। मेक श्योर योर चिल्ड्रन विजिट ग्रैंड पेरेंट्स रेगुलरली। डॉटर इन लॉ को चाहिए कि वो इस बात को मेक श्योर करे कि उसके बच्चे अपने ग्रैंड पेरेंट्स को मिलने के लिए वक्तन फक्तन जाते रहें। फिर एक अहम पॉइंट कि डोंट कमेंट ऑन योर मदर इन लॉज वेट और पर्सनैलिटी। क्योंकि मदर इन लॉ बूढ़ी हो जाती है, वेट गेन कर जाती है अक्सर वेस्टर, और उसकी पर्सनैलिटी भी ढंगी हो जाती है, तो डॉटर इन लॉ को ये अच्छा नहीं है कि वो अपनी मदर इन लॉ की पर्सनैलिटी के ऊपर कमेंट करे। डॉटर इन लॉ यंग होती है, मदर इन लॉ बूढ़ी हो रही होती है, लिहाजा इस पे अगर कमेंट्स करेंगी तो आपस में एक दूसरे के साथ जंग शुरू हो जाएगी। फिर एक पॉइंट है कि गिव कॉम्प्लीमेंट्स बाय लुक्स।
फिर बहू को चाहिए कि जब अपने इन लॉज में जाए तो उनके घर के जो उसूल हैं शरीयत के मुताबिक भी हैं और उन्होंने कुछ बना तो उन्होंने कुछ उसूल बनाए हुए हैं तो उनकी रिस्पेक्ट करे और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारने लगे। फिर एक पॉइंट यह है कि डॉटर इन लॉ को चाहिए कि अगर कोई बड़ा काम करना है तो आस्क योर मदर इन लॉ बिफोर डूइंग एनीथिंग, काम करने से पहले अपनी मदर इन लॉ का मशवरा भी ले लिया जाए तो इससे झगड़े कम हो जाते हैं। फिर एक पॉइंट यह है कि डॉटर इन लॉ को चाहिए कि अपनी मदर इन लॉ को इन्फॉर्म रखे इवेंट्स और सेलिब्रेशंस के बारे में, मिसाल के तौर पे बच्चों ने ए ग्रेड लिए पास हो गए या बच्चों ने कोई प्राइज विन किया, तो ऐसे इवेंट से अपनी मदर इन लॉ को भी इन्फॉर्म रखे ताकि वो भी अपने आप को फैमिली का हिस्सा समझे। एक चीज जो बहुत ज्यादा नुकसानदेह है वो ये कि डोंट टॉक इन फ्रंट ऑफ पीपल अबाउट योर मदर इन लॉ। दुनिया बहुत छोटी है और बातें घूम के पहुंच ही जाती हैं। आप एक के सामने बात करेंगी तो वो दूसरे के सामने, तीसरे के सामने, और ये बात मदर इन लॉ तक पहुंच जाएगी और अक्सर यही चीज आपस में नाचाती का जरिया बनती है। तो कभी भी किसी के सामने कमेंट्स पास नहीं करने चाहिए। औरतों को अजीब अल्लाह ने जो है वो शख्सियत दी होती है कि अगर आप किसी बात को फैलाना चाहते हैं तो ना वो बात टीवी के जरिए जल्दी फैल सकती है, ना रेडियो के जरिए, ना किसी और चीज के जरिए। वो बात आप किसी औरत को बता दें सबसे ज्यादा तेज वो जल्दी जो है वो मुआशरे में फैल जाएगी। औरत ये सोचती है और दूसरी औरत को कहती है कि देखो ये बात मुझे कहा गया था, किसी को नहीं बताना, बस मैं तुम्हें बता रही हूं और किसी को ना बताना। और जो औरत सुनती है वो भी इस बात को सुन के अगली औरत से बात करते हुए कहती है कि मुझे तो मना किया था ना बताना, मैं तुम्हें बता रही हूं, तुम और किसी को मत बताना। तो यही चीज चलते चलते एक औरत की बजाय हजार औरतों को उस बात का पता चल चुका होता है। फिर एनकरेज योर हस्बैंड टू स्पेंड टाइम विद हिज मदर। अपने हस्बैंड को खुद सजेशन दें कि आज टाइम है, वो कुछ ना कुछ वक्त अपने मदर इन लॉ के साथ गुजार ले। कभी भी ऐसी सिचुएशन ना बनाए कि अपने हस्बैंड को ये कहना पड़े कि चूज इन बिटवीन यू एंड योर मदर इन लॉ। कुछ डॉटर इन लॉ स्मॉल स्मॉल चीजों पर कंप्लेन करती हैं अपने हस्बैंड के सामने, ये चीज भी अच्छी नहीं होती। फिर अपनी मदर इन लॉ को कभी लंच और डिनर के ऊपर इनवाइट भी करना चाहिए, इससे भी आपस में मोहब्बतें बढ़ती हैं। जब थिंकिंग अच्छी होती है तो मदर इन लॉ मां की तरह अच्छी लगती है, और जब नेगेटिविटी होती है तो फिर मदर इन लॉ दुश्मन नजर आती है। चुनाचे डॉटर इन लॉ अपनी मदर इन लॉ को मॉन्स्टर इन लॉ कहती है। अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी में रिसर्च की गई कि जो मदर इन लॉज हैं उनको अपनी बहुओं से क्या शिकवे होते हैं। तो कुछ हजार मदर इन लॉज से इंटरव्यू किए गए। ये वो मदर इन लॉज थीं कि जो पढ़ी लिखी थीं, समझदार थीं और बड़ी सक्सेसफुल लाइफ गुजार रही थीं। तो उनसे रिसर्च की गई कि भाई उनको मदर इन लॉज अपनी डॉटर इन लॉ से क्या क्या शिकवे हैं। तो उन्होंने जो चंद पॉइंट बताए वो भी बड़े मजे के हैं। पहली बात जो सबने कॉमन कही वो ये थी कि हमारी डॉटर इन लॉ क्या करती है कि हमें फोन कर देती है कि आए मेरे घर में रहें, और जब मैं आके उसके घर में चंद दिन के लिए रहती हूं तो वो फेसबुक पे और सोशल मीडिया पे अपनी सहेलियों को मैसेज कर देती है, ईमेल कर देती है और कहती है कि मैं क्या करूं, मॉन्स्टर इज एट होम। तो ये जो दुरंगी करती है इससे हमें बहुत तकलीफ होती है। भाई आपने हमें मोहब्बत से अपने घर बुलाया और आपकी दावत को हमने कबूल किया, तो अब हमें बोझ तो न समझो। फिर दूसरी बात उन्होंने कहा कि हमें इस बात का बहुत दुख होता है कि हम अपनी डॉटर इन लॉ को जब भी फोन करते हैं तो वो फोन नहीं उठाती। तो शी शुड आंसर द फोन एंड एट लीस्ट शी शुड फील दैट वी आर द मदर ऑफ हर हस्बैंड। हम उसके हस्बैंड की मां हैं तो हमारे फोन को इस तरह इग्नोर नहीं करना चाहिए।
फिर एक पॉइंट उन्होंने ये कहा कि डॉटर इन लॉ को चाहिए कि शी शुड नॉट टॉक बिहाइंड अवर बैक। ये जो गीबत है ना, इसलिए इसको कहा गया कि अल गीबत व अशद्द मिन ज़िना, कि इसकी वजह से दिल एक दूसरे से बहुत जल्दी दूर हो जाते हैं। और मदर इन लॉज ने यह भी कहा कि पैसिव अग्रेसिव इज स्टिल अग्रेसिव। फिर उन्होंने कहा कि डॉटर इन लॉ से जो हमें शिकवा है कि वो हर एक के लिए अच्छा और फिट किस्म का गिफ्ट खरीदती है, जब सास की बारी आती है तो जो सबसे बेकार चीज होती है वो हमारे लिए खरीद के लाती है, तो ऐसे गिफ्ट हमारे लिए उल्टा दिल की तकलीफ का जरिया बनते हैं। फिर बाज ने कहा कि हमें इस बात पे भी तकलीफ है कि हम इसके बच्चों के लिए कीमती गिफ्ट खरीदना चाहती हैं, लेकिन ये फिर उसका तमाशा बना देती है, एतराज करती है कि आपने क्यों ये चीज खरीदी, इतना पैसा क्यों खर्च कर दिया। भाई आवर मनी इज आवर मनी, अगर हम अपने ग्रैंड चिल्ड्रन पे खर्च करना चाहती हैं तो हमें इस पे रोका नहीं जाए, बल्कि हमें मौका दिया जाए कि हम इसको खर्च कर सकें। और कंक्लूडिंग जो कमेंट्स थे मदर इन लॉज के वो ये थे कि आई रेज द चाइल्ड, यू आर हैप्पीली मैरिड विद, गिव मी द क्रेडिट। एक मर्तबा मुझे इंग्लैंड में एक अजीब तजर्बा हुआ। एक जगह हमने बयान किया लंदन में, वो पठान फैमिली थी, नेक लोग थे। जब बयान कर लिया तो उसके बाद घर के आदमी ने मुझे कहा कि जी मेरी एक बेटी है और वो पढ़ी लिखी बहुत है और जॉब करती है, तो वो आपसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहती है। मुझे तो बैकग्राउंड का पता नहीं था, तो मैंने कहा ठीक है, ये पर्दा लगा हुआ है तो पर्दे के पीछे वो बैठ जाए और जो बात पूछनी है पूछ ले। तो वालिद साहब ने बेटी को कहा कि बेटी आप आके अपना क्वेश्चन पूछ लो। चुनाचे बेटी आके बैठ गई और उसने मुझसे क्वेश्चन ये पूछना शुरू किया कि इस्लाम ने मर्द को तो चार शादियों की इजाजत दी है, औरत को चार शादियों की इजाजत क्यों नहीं दी। मैंने उसे समझाया कि इसमें क्या क्या हिकमतें हैं, मगर वो तो डटी रही, जी नहीं मर्द इसलिए चार शादियां कर सकते थे कि वो कमाते हैं और सपोर्ट करते हैं अपनी बीवियों को, तो आजकल तो औरतें भी कमाती हैं तो उनको भी फिर जो है वो चांस मिलना चाहिए कि वो चार मर्दों से शादी कर सकें। जब उसने ऐसी बातें शुरू की तो मुझे भी समझ लग गई कि ये सीधी उंगली से घी निकलने वाला मसला नहीं है, ये टेढ़ी उंगली से घी निकालना पड़ेगा। तो मैं उसकी बात सुनता रहा और उसने बड़ा खूब बोली कि मेरी नौकरी ऐसी है, मेरी पे इतनी है, मैं तो ये काम भी कर रही हूं, ये भी करती हूं, मेरे अंदर बड़ी डिसीजन मेकिंग है और मैं स्ट्रांग विल्ड लड़की हूं, तो मुझे जो है वो चार शादियां करने में क्या रुकावट है। खैर जब उसने ये सारी बात कर ली तो मैंने उसको फिर दूसरी तरह से बात समझाई। मैंने कहा अच्छा हम यूं सोचते हैं कि आपकी चार शादियां हों, तो आप जरा जहन में रखें कि आपकी चार सासें होंगी। तो जब मैंने सास का नाम लिया ना तो वो तो घबरा ही गई, कहने लगी आपने क्या कहा हजरत। मैंने कहा भाई चार मर्दों से शादी होगी तो चार सासें होंगी ना। फिर मैंने कहा कि फर्ज करो कि हर हस्बैंड की चार पांच बहनें हैं तो 20 आपकी नंदे होंगी। तो जैसे मैंने नंदों का नाम लिया ना, कहते नहीं नहीं हजरत एक शादी ठीक है। तो सास के नाम से तो ऐसे घबराती है बहू के ना पूछो। इसलिए एक जोक बना हुआ है कि यू कैन नॉट स्केयर मी, आई हैव ए मदर इन लॉ। मदर इन लॉ और डॉटर इन लॉ का रिलेशनशिप तभी अच्छा रह सकता है कि जब दोनों तरफ से इसके लिए कोशिश हो। डॉटर इन लॉ अपनी मदर इन लॉ को रिस्पेक्ट दे और मदर इन लॉ डॉटर इन लॉ को इंडिपेंडेंस दे। कई जगहों पे हमने देखा है कि मदर इन लॉ इतनी सख्ती करती है
कि बच्ची को बगैर पूछे फ्रिज का दरवाजा खोलने की इजाजत ही नहीं होती। हमने दुबई में एक ऐसा केस जो है सुना जिसमें डॉटर इन लॉ ने रो के बताया कि मुझे तो अपने इन लॉज में फ्रिज का दरवाजा खोलने की इजाजत ही नहीं है। तो बच्ची के ऊपर इतनी सख्ती करना कि तुम फ्रिज का दरवाजा खोलो तो भी हमसे पूछ के खोलो, ये भी ज्यादती है। तो मदर इन लॉ को चाहिए कि डॉटर इन लॉ को घर का फैमिली का मेंबर समझे और उसे थोड़ी जिंदगी गुजारने की इजाजत दे, इतना ना करे कि उसको सफोकेशन महसूस होने लगे। और डॉटर इन लॉ को चाहिए कि वो मदर इन लॉ को रिस्पेक्ट दे और उसको ये फीलिंग दे कि आप ही इस घर की मलका हैं और मैं तो आपकी खादमा हूं। जब सास को ये एहसास हो जाता है ना कि मैं ही इस घर की मलका हूं तो फिर वो मुतमैन हो जाती है। जब शादी होती है तो शुरू शुरू में बहू को मेहनत करनी पड़ती है क्योंकि तबीयतें एक दूसरे को ज्यादा जानती नहीं और एक दूसरे की पसंद नापसंद का पता नहीं होता। तो शुरू में दिल चाहे या ना चाहे तो अच्छे अखलाक के साथ पेश आना पड़ता है, मगर जब दिलों में मोहब्बतें आ जाती हैं साथ रहने की वजह से, फिर एक दूसरे के साथ मोहब्बत प्यार से रहना आसान हो जाता है। इसको अंग्रेजी में कहते हैं फेक इट टिल यू मेक इट, कि आपका दिल नहीं भी चाह रहा तो आप उसकी रिस्पेक्ट करें, उसके साथ अच्छी तरह पेश आए। फिर वक्त गुजरेगा ना तो वक्त के साथ साथ अटैचमेंट हो जाती है दिलों में, फिर मदर इन लॉ के साथ मोहब्बत प्यार से रहना आसान हो जाता है। चुनाचे इस पे एक स्टोरी है कि एक बहू अपनी मदर इन लॉ से बहुत तंग थी। एक दिन वो किसी डॉक्टर के पास गई और उसने उसको जाके बताया कि मेरी मदर इन लॉ ने तो मेरा जीना तंग कर दिया है, तो मैं आपके पास आई हूं कि आप इस मुसीबत से मेरी जान छुड़ाएं। डॉक्टर समझदार था, उसने उसको मशवरा दिया कि देखो अगर तुम्हारी मदर इन लॉ इतनी ज्यादा सख्त है तो फिर क्यों ना इससे जान ही छुड़ा ली जाए। तो डॉक्टर इन लॉ बड़ी खुश हो गई कि हां बिल्कुल ठीक। तो डॉक्टर ने कहा कि उसका तरीका यह है कि इसको पॉइजन दे दी जाए, तुम इसको दूध पिलाती हो रोजाना। उसने कहा मैं इसको सुबह सीरियल में दूध देती हूं। उसने कहा कि बस दूध के अंदर तुम ये पॉइजन ऐड कर देना तो ये खाएगी और मर जाएगी, तुम्हारी जान छूट जाएगी। तो डॉक्टर इन लॉ बड़ी खुश हो गई। डॉक्टर ने कहा लेकिन एक बात ध्यान में रखना। क्या? उसने कहा इसलिए कि अगर तुम इस तरह उसको जहर दोगी तो हर बंदा तुम्हें ब्लेम करेगा कि तुमने कुछ किया और तुमने उसको किल किया और तुम्हारे ऊपर मुकदमा भी बन जाएगा। तो लड़की कहने लगी हाँ ये बात तो ठीक है। उसने कहा फिर इसका तरीका यह है कि हम इसको स्लो पॉइजन देते हैं। उसने पूछा स्लो पॉइजन से क्या मुराद? उसने कहा कि आप इसको वो पॉइजन खिलाना शुरू करें, एक साल के बाद उसका इफेक्ट सामने आएगा और तुम्हारी मदर इन लॉ की फिर डेथ होगी एक साल के बाद, लेकिन एक साल तुम्हें उसके साथ गुजारा करना पड़ेगा। अब डॉक्टर इन लॉ ने सोचा कि एक साल गुजारा करना आसान है, चलो फिर तो जान छूट जाएगी ना, तो वो इस पे आमादा हो गई। तो इस पर डॉक्टर ने उसे कहा कि देखें एक पॉइंट और भी जेन में रखें कि जब तुम उसको पॉइजन देना शुरू करोगी तो तुम्हें उसके साथ जाहिरी तौर पे बहुत मोहब्बत का ताल्लुक रखना पड़ेगा, हंसना मुस्कुराना, उसके काम करना, उसको खुश करना, ताकि तुम्हें तुम्हारे ऊपर कोई बंदा शक भी ना कर सके कि ये स्लो पॉइजन तुमने दी है। उसने कहा कोई बात नहीं, एक साल में उसके साथ हंस खेल के गुजार लूंगी। चुनाचे उस डॉक्टर ने उसको पाउडर दिए दिया और कहा कि ये पाउडर दूध में रोज मिला दिया करो और एक साल की बात है, गुजारा कर लो फिर तुम्हारी जान छूट जाएगी। लड़की वो पॉइजन लेके घर आ गई। चुनाचे अब उसने रोजाना उसको सुबह जो दूध देती थी सीरियल के लिए तो उसमें वो मिला के उसको देना शुरू कर दिया और दिल दिल में सोचती रही कि अब जो है ये थोड़े अरसे की बात है और मेरी इससे जान छूट जाएगी। अल्लाह की शान के साथ ही साथ अब वो सास की बातों पे गुस्सा भी ना करती, उसके साथ मोहब्बत प्यार से बात करती और अच्छा वक्त गुजारती कि भाई मेरे ऊपर कोई शक भी ना करे कि ये अपनी सास के साथ अच्छी नहीं थी, कोई मुझको ब्लेम ना कर सके। अल्लाह की शान के जब उसने कुछ वक्त मोहब्बत प्यार से गुजारा तो इंसानों के दिल अल्लाह ने ऐसे बनाए हैं कि मोहब्बत प्यार से अगर जबरदस्ती भी रहने की कोशिश करें तो थोड़े अरसे के बाद एक दूसरे के साथ वाकई अटैचमेंट भी हो जाती है।
चुनाचे जब 9-10 महीने गुजर चुके, अब उस लड़की को सास के साथ एक मोहब्बत का ताल्लुक मिल गया और वो उससे इस तरह मोहब्बत करने लगी जैसे अपनी माँ से मोहब्बत करती है। फिर उसके जहन में ख्याल आता, अब तो 2 महीने रह गए, 2 महीने के बाद ये मर जाएगी, 1 महीने के बाद मर जाएगी। अब उसको इस ख्याल से परेशानी शुरू हो गई कि नहीं, मेरा तो इसके साथ अच्छा वक्त गुजरता है, हम तो दोनों माँ बेटी की तरह जिंदगी गुजार रही हैं और बहुत अच्छा जिंदगी गुजार रही हैं, अगर ये नहीं होगी तो मुझे ज्यादा परेशानी होगी। तो अब उसको परेशानी होने लग गई। चुनाचे एक दिन वो वापस अपने डॉक्टर के पास आई और कहने लगी कि डॉक्टर साहब, आपने मुझे स्लो पॉइजन दी थी, वो मैं 10-11 महीने तो उसको खिला चुकी, अब सिर्फ आखिरी महीना बाकी रह गया, लेकिन अब मेरा दिल अपनी सास के साथ अटैच हो गया है, अब मेरा दिल बहुत परेशान है कि क्यों उसकी डेथ हो जाएगी। तो डॉक्टर उसकी बात सुन के मुस्कुराया और उसने कहा कि देखो, असल वजह यह है कि मैंने तुम्हें पॉइजन नहीं दी थी बल्कि शुगर का पाउडर दिया था, वो पॉइजन नहीं थी, लेकिन मैंने ये कहा था कि 1 साल उसके साथ निभा करने की कोशिश करो, जब निभा करोगे तो मोहब्बत खुद बहुत पैदा हो जाएगी। अब आपने 1 साल उसके साथ अच्छा गुजारा, अब दिल में ऐसी मोहब्बत है कि अब उसकी वफात पे आपको परेशानी हो रही है, आप जाएं अपनी सास के साथ मोहब्बत प्यार से रहें, उसको अल्लाह उसकी जो तबाई जिंदगी है वो अता करेंगे और आप अपनी कामयाब जिंदगी गुजारेंगी। तो सच्ची बात यही है कि इब्तदा का कुछ वक्त जो होता है थोड़ा सब्र करना पड़ता है, पेशेंस से काम लेना पड़ता है, टॉलरेंस से काम लेना पड़ता है, और जब तबीयतें एक दूसरे के साथ एडजस्ट हो जाती हैं तो फिर इंसान एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा गुजारा कर लेता है। हमने इसका तजर्बा इस तरह से किया कि हज के सफर में कई मरतबा बस क्राउडेड होती है, अब कोई बंदा आता है ना नया हाजी और वो सीट पे बैठने की कोशिश करता है तो सारे बंदे उसको जवाब देते हैं, यहां कोई जगह नहीं है, यहां कोई जगह नहीं है। लेकिन अगर किसी कोने में उसको थोड़ा बिठा लिया जाए और वो 2 मिनट वहां पर बैठ जाए तो उसके बाद उस बंदे के साथ जो वहशत होती है वो खत्म हो जाती है और फिर उसके साथ लोग हंसी मजाक से बातें करनी शुरू कर देते हैं, उसके लिए दिल में जगह आ जाती है। यही तजर्बा हमने किया कि जब क्राउड होता है और एलिवेटर के जरिए ऊपर जाना होता है तो अगर 8 बंदे एलिवेटर के अंदर दाखिल हो गए हैं तो कोई नया दाखिल होना चाहता है तो वो फौरन उसको कहेंगे यहां कोई जगह नहीं है, आप नहीं आ सकते, अंदर नहीं आ सकते। अगर बिलफर कोई कह भी दे कि जी अच्छा मैं जगह बना देता हूं आप आ जाएं और वो बंदा एलिवेटर में दाखिल हो जाए तो विद इन 1/2 मिनट सबकी फीलिंग उसके बारे में तब्दील हो जाती है, फिर वो अजनबी नजर नहीं आता बल्कि अपना नजर आने लग जाता है। तो इंसान की फितरत ऐसी है कि अल्लाह ताला ने उसको ऐसा बनाया है कि अगर वो कुछ अरसा सब्र करके अच्छे तरीके से जिंदगी गुजार ले तो फिर उसको कल्बी ताल्लुक हो जाता है और आपस में मोहब्बत का रिश्ता बिल्ड होने की वजह से फिर जिंदगी अच्छी गुजरती है। चुनाचे एक डॉटर इन लॉ थी जो अपनी मदर इन लॉ का बड़ा ख्याल रखती थी। उसने एक दिन महसूस किया कि मेरा हस्बैंड जो है 1-2 महीने से अपनी मां को मिलने के लिए नहीं गया, तो उसने अपने हस्बैंड को तरगीब दी कि देखें वीकेंड आ रहा है और हम तो आपस में बहुत सारा वक्त गुजारते ही हैं, मगर इस वीकेंड पे अगर आप अपनी मदर के पास जाएं और उनके साथ मिलके खाना खाएं तो ये बहुत अच्छा होगा। वाइफ ने चूंकि उसको समझाया तो लड़के को भी ख्याल आ गया कि हाँ 2 महीने हो चुके हैं, मुझे अम्मी के साथ एक खाना तो खाना चाहिए। अब इसका वालिद फौत हो चुका था लड़के का और मदर इन लॉ अकेली रहती थी तो और भी हक बनता था कि उसके साथ टाइम स्पेंड किया जाए। चुनाचे लड़के ने अपनी माँ को फोन किया कि अम्मी मैं आपको खाने पे इनवाइट करता हूँ, बड़ा अरसा हो गया, मेरा दिल चाहता है मैं आपके पास बैठूं, खाना खाऊं, हम आपस में बातें करें और अपनी जिंदगी के हकायक को एक दूसरे के साथ शेयर करें। माँ को बहुत खुशी हो गई, खैर डेट सेट हो गई, जगह सेट हो गई। अब वो लड़का जब अपनी वालदा को लेने के लिए गया तो उसने देखा कि उसकी वालदा जो बूढ़ी औरत थी, सास थी, उसने बेहतरीन खूबसूरत कपड़े पहने हुए थे, यानी जो उसके कपड़ों में सबसे ज्यादा खूबसूरत कपड़े थे जो इंसान किसी बड़े अहम इवेंट के ऊपर पहनता है, तो मदर इन लॉ ने वो कपड़े पहने थे। उसको इतनी खुशी थी कि मेरे बेटे ने आज मुझे इनवाइट किया है तो मैं अपने बेटे के साथ बहुत मोहब्बत के साथ ये टाइम स्पेंड करूंगी। चुनाचे बेटा अपनी मां को लेके उस रेस्टोरेंट पर गया, वहां दोनों बैठे आपस में बातें भी करते रहे, कुछ बचपन की बातें भी जो है एक दूसरे को सुनाते रहे और खाना खाया और खूब एंजॉय किया।
जब माँ भी बहुत खुश थी, बेटा भी बहुत खुश था, तो उस वक्त बेटे ने अम्मी से पूछा कि अम्मी आप आज खुश हैं? तो माँ ने कहा बेटा मैं बहुत ज्यादा खुश हूं, बस मेरा दिल चाहता है कि मुझे एक खुशी और दे दो। उसने कहा क्या? माँ ने कहा कि एक खुशी और दे दो कि जिस तरह अब आपने मेरे साथ खाना खाया है, एक महीने के बाद एक खाना मेरे साथ और खा लो तो मेरी जिंदगी में खुशी आ जाएगी। बेटे ने कहा बहुत अच्छा। चुनाचे माँ बेटे ने टाइम सेट कर लिया। माँ ने कहा कि शर्त यह है कि वो जो खाना होगा ना उसके एक्सपेंसेस मैं करूंगी। बेटे ने कहा बहुत अच्छा। चुनाचे मदर ने वहीं बैठे बैठे, एक बहुत कोई 5-स्टार रेस्टोरेंट था, वहां फोन करके बुकिंग करवा ली और उनको अपनी एडवांस पेमेंट भी एस्टिमेटेड जो थी वो कर दी। इतनी खुश थी। फिर उसने कहा कि बेटे मैं बहुत खुश हूं कि आपने मुझे टाइम दे दिया, अब मैं पूरा महीना उस खाने के दिन का इंतजार में गुजार लूंगी, मैं बहुत खुश वक्त गुजारूंगी। चुनाचे बेटा अपनी माँ से रुखसत होकर घर वापस आया। अल्लाह की शान कि वो सास जो थी वो 5 दिन के बाद उसको हार्ट अटैक हुआ, हॉस्पिटल गई, मगर वहां उसकी डेथ हो गई। अब देखें कि वालदा की डेथ तो हो गई लेकिन माँ खुश थी कि बेटे ने मुझे टाइम दिया हुआ है और मैंने एक महीने के बाद उसके साथ खाने पे जाना है। बेटा खुश था कि मेरी अम्मी मुझसे खुश जो है वो जुदा हुई, और जो डॉटर इन लॉ थी वो इस पे खुश थी कि मदर इन लॉ भी खुश गई और मेरा खामिद भी खुश गया। तो देखें जब इंसान अच्छी सोच रखता है तो उसकी वजह से हर बंदे को खुशियां मिलती हैं। तो डॉटर इन लॉ को चाहिए कि वो भी इसी तरह सोचे कि मेरा खामिद मेरा हस्बैंड तो है लेकिन किसी का बेटा भी है। उस माँ को भी कुछ वक्त चाहिए। जब बेटी मदर इन लॉ का ख्याल रखेगी और मदर इन लॉ अपनी डॉटर इन लॉ का ख्याल रखेगी तो दोनों तरफ से उल्फतें मोहब्बतें बढ़ेंगी और जिंदगी अच्छी गुजरेगी। अल्लाह ताला हमें नेकुकारी की जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुराकबा कर लीजिए। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दुआ कर लीजिए। सुभान रब्बियल आला अलवहाब, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। ऐ रब्बे करीम, हम आपके आज मिस्कीन बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ फरमा, खताओं से दरगुजर फरमा, ऐबों की पर्दापोशी फरमा। ए अल्लाह, इल्म हासिल होने के बाद जहालत के कामों से महफूज फरमा, सीधा रास्ता मिलने के बाद भटकने से महफूज फरमा। ऐ अल्लाह, इज्जतें मिलने के बाद जिल्लत से महफूज फरमा, दोस्ती के रंग में दुश्मनी करने वालों से महफूज फरमा। ऐ अल्लाह, घरों में हमें खुशगवार जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जितनी डॉटर इन लॉज हैं और मदर इन लॉज हैं, इनके आपस में उल्फत और मोहब्बत के ताल्लुक को और ज्यादा फरमा और माँ बेटी की तरह मिलकर रहने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह, हमारे घरों की परेशानियों को खत्म फरमा। मेरे मौला, हमारे सीनों को साफ फरमा। ऐ अल्लाह, सीनों में कीना रखना, अनाद रखना और दुश्मनी रखना, ऐ अल्लाह, इस चीज से हमें महफूज फरमा। अल्लाह, हमें अपने मकबूल बंदों में शामिल फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे इस रमजान के रोजों को कबूल फरमा, तरावी को कबूल फरमा, तिलावत को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, जो नसीहत की बात सुनने के लिए औरतें दूर करीब से चल के आती हैं, उनके आने को कबूल फरमा और इसके बदले अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह, इन औरतों के दिलों की जो नेक मुरादें हैं अपनी रहमत से उनको पूरा फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही सैयदना मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमाईन। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।